तो देखिए, यूपी में कोडीन कफ सिरप मामले में लगातार जांच आगे बढ़ रही है। जहां पहले बर्खास्त सिपाही आलोक प्रताप सिंह का नाम सामने आया था, अब उसे नेटवर्क के तार जेल तक पहुंचते हुए नजर आ रहे हैं। लखनऊ जिला कारागार में तैनात वार्डन महेंद्र प्रताप सिंह को डीजी जेल पीसी मीणा ने निलंबित कर दिया है। महेंद्र सिंह की एक तस्वीर कोडीन रैकेट के मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल और गिरफ्तार आरोपी अमित सिंह टाटा के साथ सामने आई, जिसके बाद सवाल और भी गंभीर हो गए। ये रिपोर्ट देखिए। यूपी कफ सिरप कांड में बड़ा एक्शन। जेल वार्डन महेंद्र सिंह पर कार्रवाई। डीजी जेल के आदेश पर सस्पेंड। शुभम के साथ फोटो हुआ था वायरल। यूपी के चर्चित नशीले कफ सिरप कांड ने एक बार फिर नया मोड़ ले लिया है। कफ सिरप तस्करी का जाल अब जेल प्रशासन तक पहुंच गया है। लखनऊ जिला कारागार में तैनात वार्डन महेंद्र प्रताप सिंह को डीजी जेल पीसी मीणा ने तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। महेंद्र प्रताप तब संदेह के घेरे में आया जब उसकी तस्वीर कांड के मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल और गिरफ्तार आरोपी अमित सिंह टाटा के साथ वायरल हुई। तस्वीरों ने यह साफ कर दिया है कि रैकेट की पहुंच जेल के अंदर तक बनी हुई थी। जांच में सामने आया है कि महेंद्र सिंह बर्खास्त एसटीएफ सिपाही आलोक प्रताप सिंह का बेहद करीबी है, जो फिलहाल लखनऊ जिला जेल में बंद है। आरोप है कि महेंद्र उससे लगातार संपर्क में था और पैसों का लेन देन भी हुआ था। डीजी जेल के आदेश के बाद जेल प्रशासन ने महेंद्र सिंह की भूमिका, सांठगांठ और पहुंच की जांच शुरू कर दी है। नशीले कफ सिरप तस्करी केस में बड़ा खुलासा। जांच में शैली ट्रेडर्स का काला कारोबार उजागर। 425 करोड़ का किया था काला कारोबार। नशीले कफ सिरप कांड में सोनभद्र पुलिस ने बड़ा खुलासा किया है। शैली ट्रेडर्स के खिलाफ चल रही जांच में 2 साल में करीब 425 करोड़ रुपए का संदिग्ध वित्तीय लेन देन सामने आया है। पुलिस ने फर्म के चार्टेड अकाउंटेंट को नोटिस जारी कर दिया है। इतना ही नहीं, अवैध कारोबार से जुड़े करीब 30 बैंक खातों को फ्रीज कर दिया गया है। कफ सिरप कांड पर अभय सिंह का हमला। जौनपुर में कोडीन भैया की चर्चा दुखद। गोसाईगंज विधायक अभय सिंह ने पूर्व सांसद पर इशारों में कटाक्ष किया। उन्होंने कहा कि जिस जौनपुर में इतने बड़े बड़े नेता हैं, समाज सेवी और प्रतिभाएं रही हैं, उसी जौनपुर का नाम आज कोडीन और कफ सिरप से जोड़ा जा रहा है। कोडीन भैया की चर्चा हो रही है, ये बेहद दुखद है। इस जौनपुर में इतने बड़े बड़े नेता हुए, बड़े बड़े लोकप्रिय रहे, समाज सेवी रहे, उस जौनपुर का नाम आज कफ सिरप और कोडीन से जोड़ा जा रहा है। कोडीन भैया की चर्चा हो रही है, बहुत दुखद बात है। कोडीन कफ सिरप तस्करी का यह नेटवर्क कितना गहरा है और इसके तार जेल से लेकर दुबई तक कैसे जुड़े हैं, ये सब जांच में सामने आएगा। लेकिन रोज हो रहे नए नए खुलासे ये बता रहे हैं कि नशीले कफ सिरप का धंधा कितनी गहरी जड़ें जमा चुका है। टीम न्यूज़ स्टेट। Download our News Nation app